सो हेलो, आज हम बात करने वाले हैं टाइपराइटर के बारे में कि टाइपराइटर को सबसे पहले किसने बनाया था, इसका इस्तेमाल सबसे पहले कैसे हुआ था और किस काम में हुआ था और किस तरह ये कीबोर्ड में बदला। और साथ ही ये भी बात करेंगे कि कीबोर्ड के जो कीज़ है वो QWERTY फॉर्म में क्यों है, अल्फ़ाबेटिकल फॉर्म में क्यों नहीं, इसके कारण क्या थे, इन सब के बारे में बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो मेरा नाम है रवि और आप देख रहे हैं आरएस टेक। तो सबसे पहले बात करते हैं कि टाइपिंग मशीन को किसने बनाया, यानी कि पहले तो उसका नाम टाइपराइटर नहीं था, पहले इसे टाइपिंग मशीन ही बोला जाता था। तो टाइपिंग मशीन सबसे पहले किसने बनाया था, तो उसे बनाने वाले व्यक्ति थे हेनरी मिल। ये इंग्लैंड के थे। इन्होंने सबसे पहले एक टाइपिंग मशीन बनाया था और अपने नाम पेटेंट करा लिया था। उसके बाद कई ऐसे इन्वेंटर्स आए जिन्होंने कई तरह के टाइपिंग मशीनें बनाई और उनका मकसद कुछ अलग था, यानी कि अलग अलग कामों के लिए उन्होंने बनाया था। जैसे कि कुछ लोगों ने बनाया था कि इसे सरकारी कार्यालय में लगाया जाए, यानी कि सरकारी काम के लिए इसे बनाया गया था। कुछ लोगों ने ब्लाइंड फोल्डर लोगों के लिए बनाए थे, यानी अंधे लोगों को कुछ लोगों ने बनाए थे ताकि अंधे लोग लिख सके, टाइपिंग कर सके, उनके लिए बनाया गया था। लेकिन ये सारे में से कोई भी ऐसा नहीं था जिसे ज़्यादातर पॉपुलैरिटी मिली। तो कोई भी ऐसा बेहतर आर्थिक आविष्कारक, इनका नाम था क्रिस्टोफर लोथम सोल्स। इन्होंने एक कमाल के टाइपिंग मशीन बनाई थी और इसी का नाम पड़ गया था टाइपराइटर। और उनके साथ और भी कई लोग थे, जिनमें से एक मैकेनिक थे और एक प्रिंटर थे। तो इन लोगों ने मिल करके एक इस तरह के टाइपराइटर को बनाया था। तो जो टाइपराइटर उन्होंने बनाया था वो एक सिलाई मशीन की तरह थी। आगे चलकर इसका साइज को, यानी इसके शेप को बदला गया, इसे छोटा किया गया। अब इसके कीज़ के बारे में बात कर लेते हैं कि जो कीज़ इसके थी, सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी इसके कीज़ के बारे में कि इसके कीज़ पहले अल्फ़ाबेटिकल फॉर्म में थे, यानी कि अल्फ़ाबेटिकल टाइप से ये लिखे जाते थे। तो जब टाइपिंग लोग करते थे तो वो बहुत ही स्पीड कर रहे थे, क्योंकि उन्हें ABCD तो याद होती थी, तो वो काफ़ी स्पीड तरीके से टाइपिंग करते थे। और टाइपिंग करते करते वो इतना तेज़ हो जाते थे कभी कभी कि उन जो कीज़ होती थी वो जैम हो जाती थी और वो घिस जाती थी जल्दी से जल्दी। तो अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए तो इन लोगों ने कुछ ऐसे मेटल्स को ढूंढना शुरू कर दिए जो कि जल्दी घिसे नहीं और ज़्यादा से ज़्यादा यूज में लाया जा सके। तो उन्हें इस तरह के मेटल्स तो मिले। अब बात आती थी कि कीज़ की कि जो लोग इतना तेज़ी से टाइपिंग करते हैं उसका क्या उपाय था। तो उसका उपाय ये था कि उसे थोड़ा हार्डली कर दिया गया, यानी थोड़ा सा पेचीदा कर दिया गया, उसके कीज़ को आगे पीछे कर दिया गया। तब जाकर एक QWERTY फॉर्म का कीबोर्ड बना और लोग थोड़ा सा इसमें हिचकिचा करने की, थोड़ा सा लोगों के लिए ये मुश्किल हो गया यूज करने में। सिर्फ QWERTY कीबोर्ड ही नहीं, और भी कई कीबोर्ड फॉर्म्स आए थे, लेकिन उनका यूज इतना बेहतर से नहीं हो पाया, यानी कि वो इतना ज़्यादा पॉपुलैरिटी नहीं ले पाए। अब कीज़ में सिर्फ यही कमियां नहीं थी, कमियां ये भी थी कि उसमें कीज़ थी ही नहीं कुछ, यानी कि जैसे कि अगर आपको 10 लिखना है तो उसमें 1 और 0 नहीं था पहले वाले टाइपराइटर्स में। तो 1 और 0 के जगह पर आपको लिखना होता था L और O का इस्तेमाल किया जाता था। तो L और O का इस्तेमाल किया जाता था पहले, हालांकि धीरे धीरे इसे बदला गया और भी इसमें कई सारे कीज़ लगा दिए गए, कई सारे कीज़ लगाए गए। उसके बाद इसे डेवलप कर दिया गया और कई सारे कीज़ लगने के बाद ये बेहतर तरीके से यूज में लाया जाने लगा। और आज जो कीबोर्ड हम इस्तेमाल करते हैं उसे तो जैसे चाहे वैसे मेंटेन किया जा सकता था, यानी कि अगर उसमें अल्फ़ाबेटिकल मेथड चाहे तो वो भी यूज किया जा सकता था, लेकिन नहीं किया गया। क्योंकि जो पहले वाले जो QWERTY कीबोर्ड थे वो कुछ ज़्यादा ही मतलब फेमस हो चुके हैं, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी हो चुकी है। अब लोग वही वाला ज़्यादा पसंद करने लगे। तो अब अगर कीबोर्ड में इस तरह के ABCD कर दिया तो ये काफ़ी मतलब बेकार जैसा हो जाएगा, तो इसलिए उसे QWERTY फॉर्म में ही रखा गया। और आजकल के जो कीबोर्ड्स हैं वो कई सारे शेप्स, कलर्स, मतलब हर चीज़ उसका चेंज हो चुका है। बल्कि उसमें पहले वाले जो कीबोर्ड थे, यानी कि पुराने जो कीबोर्ड थे उससे हर बार मतलब इसके कीज़ बढ़ चुके हैं, मतलब काफ़ी सारे कीज़ हो चुके हैं इसमें, और इस्तेमाल करना भी काफ़ी आसान हो चुका है। सो आज के बस इतना ही। अगर आपको ऐसा और वीडियो चाहिए तो सब्सक्राइब करें इस चैनल को और मिलते हैं अगले वीडियो में।